हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज मैं अपनी बोलेरो गाड़ी का छत ठीक करने वाला हूं क्योंकि ये कच्ची रोड में बहुत ज़्यादा खड़क रहा था। आज मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कैसे बोलेरो गाड़ी की रूफ लाइनिंग खोलते हैं और इसकी आवाज़ कैसे बंद करते हैं। बने रहिए वीडियो के साथ। जितने भी स्क्रू हैं ये मैं खोल लेता हूं, उसके बाद ही मिलता हूं। सबसे पहले शुरू कर रहा हूं यहाँ सनवाइज़र से। अच्छा भाई, उसके बाद ये लाइट ओपन करने के लिए उसके बाद ये जो कवर है इसको खोलना पड़ता है। उसके बाद जो ये छोटे बीच में ये क्लिप निकाल रहे हैं हम, तो ये इनमें बहुत ज़्यादा ही जोर लग रहा है क्योंकि ये नीचे नहीं आ रहे। भाई लोगों, जितने भी स्क्रू थे छत में हमने फाइनली निकाल लिए और छत नीचे आने वाला है। अब जितने भी जो रबड़ थी वो भी हमने खोल ली है। अब फाइनली भाई हमने छत को नीचे तो उतार लिया है। अब देखते हैं कारण किस जगह से, किस वजह से ये खड़कता है। छत जिस वजह से खड़क रही थी उसका कारण भी हमने ढूंढ लिया है, क्योंकि जो ये पट्टी है इसके नीचे थोड़ा सा गैप बन गया था, इसलिए ये ऊपर बजती थी और इसलिए वो खड़कार आता था। खड़कती थी गाड़ी जब खड्डू में जाती थी तो ऊपर बजता था। ये पट्टी है जो ऊपर लोहे के साथ टकराती थी तो खट पिट की आवाज़ आती थी। इसलिए हमने क्या किया कि इसके नीचे जो है हमने पूरा फोम लगा दिया। फाइनली दोस्तों हमने छत को फिटिंग कर लिया है और एक चक्कर लगाकर भी देखा हमने, कोई खड़क नहीं है। अब बिल्कुल फिट है, हमारा जो छत है बिल्कुल फिट है, अब कोई खड़क नहीं है इसमें। अगर आपकी गाड़ी का भी छत खड़क रहा है खड्डे वाली रोड पर, तो आप भी इस वीडियो को देख के खुद घर पे ठीक कर सकते हो। वीडियो देखकर आप आराम से छत खोल कर वापस फिटिंग कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई के पेज को फॉलो और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना।